देखिए मच्छी का देखिए टायर है हाथ फोटो कर रहा है तो उसकी वीडियो भेजिए मेरे को बना के छतरी मुड़ से फोन नहीं काट सकता बंदा फोन जो सुनना जरूरी है। देखो भाई उत्तरी बाण भाई मारा यू केस होता है सारे भाई ना वेलकम हो गया नए ब्लॉग में आपका। देखो भाई आज गुआने में रात के 1:30 बजे से लेके अभी तक बारिश हो रही है बहुत तेज़ भाई। देखो अरे भाई जो खाली प्लाट हो नहीं वे जमानो पहुँचा तक जमानो सुंडी तक भरे पड़े हैं भाई। जब प्लाट जमानो पानी का रखा जले जल कर रखा। ये देखो छतरी ऊपर भाई छतरी मुड़ से फोन नहीं काट सकता बंदा फोन जो सुनना जरूरी है। ये देखो भाई आज महाचल आज खोलने से डरेंगा गुक तो खरी से आओगे पर नो आप 1-2 बजे ही बढ़ा देंगे। अब नो यार वो भी हो जाएगा। हाँ वो शटर खोल लिया था हमने फिर उसके बाद कस्टमर तो खरी से आने ही नहीं आज क्यों भी संडे है। अगर थोड़ा बहुत आओ तो बारिश चल रही है बारिश की वजह तो नहीं आवा को। ये देखो भाई वो छोटा हाथी बैंड तो पूरा खड़े करके इसकी दीखा लाठी नो भी नहीं बेरा कौन है कौन नहीं थोड़ी आगे ही खड़ी कर दिंदा पूरा बीच में खड़ी करके नहीं समझ हमारे आगे ने पाछा बात हमारा पाछा वह नैन हो गई वाह क्या बात है वांडे जी। देखिए लठ गाड़ दिया तोता गाड़ दिया भाई। देखो बाकी मौज हो रही है जमानो गड्ढे कट रहे जमानो। देखो भाई बारिश का पूरा देखो वाटर वाले लिए हैं भाई। देखिए मिलवर वाटर वाह क्या बात है पांडे जी। एक से एक बेहतरीन सिस्टम खुल रहे हैं भाई। देखो ये देखो दूध दिया भाई ऊपर थोड़ा उठ रहा भाई रंग का। ये देखो भाई Many months later. हाथों से मनो ढूंढे पाट दे रहे। देखो भाई रे मौसम वाह क्या बात है सुहाना ला मौसम वाह वाह क्या बात है पांडे जी। देखिए मैं भाई जमा मौज कर दी रहे हाथों जमा। देखिए बादल देख दो बादल देख भाई सोचा इसकी कर दिया तो देख हाथ तो अंधेरा कर दिया भाई दिन में काली घटा उठ रही भाई कितनी मुंडी रोए वाह क्या बात है। देखो भाई ब्लॉग लग रहा है बनाने देखो ये देखो ब्लॉग लग रहा है बनाना भाई। देखो A little longer than a few minutes later. ले भाई रे मौज कर दिया तो इंद्र देवता ने देख बेटे वाह क्या बात है बारिश वाह वाह वाह। देखिए देखिए तो मैं मौज कर दी भाई रे साडा हक अच्छे रख ऐसे कर दिया इंद्र देवता ने तो लोग नु कहते गर्मी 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 इंद्र देवता बोले ना तारी इश्ती सी मैं करो देखे जाओ इंद्र देवता बोला लठ दे रखा था जमा गर्मी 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 बरसदा नहीं ये तारी नाका हम तो बंदी हुआ इंद्र देवता पानी पड़ता है। इंद्र देवता इबनू को बोला इब देखो ना हमने कट लगवा जोगे देखा बोला देख बोला पहला जब लठ देकर रखा बोले गेहूं नहीं कटन देंदा नू है ईब महा 2-4 नींद की चैन की सांस ले लेने दिए बट ये लेने देंदे इन मैं देखूँ ये देख कुकर जमा सिंगा माटी ठहरा हुआ जमा देखिए वाह क्या बात है पांडे मौज कर दी लखट कट 5 minutes later. बारिश नहीं रुक रही बाल है। देखो बारिश चल रही है उत्तरी बाण खाई मारा यू केस होता है अच्छा अच्छा स्विमिंग पड़े गोते मारे देवा ठोडी लागी नहीं बुरा हाल हो जाएगा तो। देखिए देखिए भाई मेरे टायर देख मोटरसाइकिल के टायर देख कुकर जा लिए ऊपर डूबने वाले है भाई। देख इंद्र देवता तो भाई गाड़ी दे लठ है नो ला मैं नहीं एक हफ्ता डटता हूँ। थोड़ी रोज में बारिश आएगी ना मेरे भाई ना तेरी की तो बाइक जानेगी ना मेरी की तो गाड़ी जानेगी भाई। नो ले बोला भाई इंद्र देवता बोला आज तो मैं परमिट कटवा कर रहा हूँ तो थानू दर कब पिंजू वहाँ हाथ देख लो जो सो ये फास्ट फूड वाले चमका कर नहीं कहने आप देखो इनका कौन से बाहर शीशे लाग गए। ये देखो भाई शोरूम खोला अरे शोरूम खोला है क्यों ये भीतर बंद करने वाले हो रहे हैं नेक्स्ट वाले दुकान तो नदी चाय लगी बैठ तो देखिए वो तेरा बोलो 5 minutes later. आप मौज हो रही है सारा ये बताते हैं भाई कल भाई
काट देगा गायक भाई, उसकी शादी है। अरे भाई उन्हें परसों होटल कर रहा है, तो उसकी वीडियो भेजिए मेरे द्वारा बना कर, मतलब बताइए किसी नहीं, बाकी मैं आपने दिखा देता हूँ, फिर बताइए कैसे लगती हैं। 1, 2, 3, come on! बताइए केस होता है। ये देखिए जी 14 नु लाग जो कर देखिए मच्छी का दो पीस कर दीजिए। देखिए टायर एक हाथ हटा अरे हाथ हटा ले यार, इतने देखने वाले दर्शक नाराज हो जाएंगे ना भाई। ये तो काट दी मच्छी ही काट दी वाला, तो देखिए केस होता ये करे यू केस होता है। यो 2 पीस कर दिए इसके ना ये पाट दिया हुआ यार, क्या बात है। देखिए उधर अंदर सिस्टम बनाया दिया एंडी खाने का इनू आ रहा है 2 हिस्से करके। देखिए भाई इसका मटेरियल और उधर रहा है, इसका संग सौदा देखियो। तेरे मिर्ची नहीं है देखो यार। अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं।